हेलो गाइस, वेलकम टू माई चैनल। और मैं एक जो वायरलेस ईयरफोन है बोट कंपनी का रॉकर्स 2C8 का मॉडल है। और पीछे की तरफ कुछ इसका फीचर्स फंक्शनल है। जो प्रोडक्ट है बहुत ही बढ़िया है एंड आप देख ही सकते हो पीछे बहुत फंक्शन है एंड बैटरी बैकअप तो बहुत बढ़िया है। और इसका साइड में कुछ है, इसका साइड में बोट का लोगो है। और चलते हैं इसका सील ब्रेक करते हैं। करने के बाद हम इसे खोलते हैं। खोलने के बाद इसके अंदर मेन जो चीज़ है वो है। सो देखिए ऐसे रहता है और इसे निकालता हूँ। ऐसे रहा हमारा वायरलेस ईयरफोन गाइस। और अंदर कुछ पुस्तकें है और ये पुस्तक है, वारंटी कार्ड है 1 ईयर का, कैसे यूज़ करना है सब कुछ है। और ये रहा इसका टोटल गाइडलाइन। सो ये रहा इसका चार्जिंग जो हमारा बोट का लोगो है, देख सकते हो। अब ये रहा हमारा मेन जो कंटेंट बोट का ईयरफोन। साइड में 3 स्विच है, पावर ऑफ ऑन, वॉल्यूम प्लस माइनस। इधर हमारा चार्जिंग पोर्ट है। उधर से आप आपका जो ईयरफोन है उसे आप चार्ज कर सकते हो बहुत बढ़िया से। और इसका बैटरी बैकअप बहुत बढ़िया है, मतलब इधर मैग्नेट है, पीछे का तरफ बोट का लोगो है। इसमें से ऑन करता हूँ। करने के बाद देखिए ऑन करने के साथ साथ एक ब्लू LED इंडिकेट होना शुरू हो गया। सो चलते हैं, इसे हम कनेक्ट करते हैं अपने फ़ोन में। और देखिए ये रहा गाइस, देखिए रॉकर्स जेड आ गया एंड आप देख सकते हो PR में कर दिया। करने के बाद ओके कर दिया। और इसमें बैटरी परसेंटेज भी दिखा देता है, तो बहुत ही बढ़िया बात है। सो चलते कुछ। और मैं सॉन्ग प्ले करने के लिए, मतलब आपको सुनाने के लिए एक चीज़ बनाया हूँ। कोई पुराना हेडफोन उधर जो MIC स्पीकर होता है उसे काट करके। सो गाइस देखिए मैं सॉन्ग प्ले कर चुका हूँ। गाइस मुझे तो साउंड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया लगी एंड इसका जो वायर क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है एंड इसका बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है एंड नेक बैंड है। गाइस इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। और गाइस आपको कैसे लगा मेरा वीडियो साउंड टेस्टिंग, मैं पहली बार ऐसे कर रहा हूँ। सो गाइस अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।